अर्जुन, जो रात के अंधेरे में अपने बूढ़े दादा हरिराम से शांतिपुर शहर वापस जाने की इजाजत लेता है। आपकी खराब तबीयत का सुन के मुझसे रहा नहीं गया, बस आपसे मिलने चला आया। आपकी तबीयत अब काफ़ी बेहतर है, आपसे मिल लिया, अब दिल को तसल्ली रहेगी। अगली दफ़ा अपनी बीवी सीमा और बच्चों के साथ आऊँगा। अर्जुन बेटा, इतनी रात को जाने की क्या ज़रूरत है? कल सुबह चले जाना। मौसम भी ठीक नहीं है, लगता है खूब बारिश होने वाली है। कल सीमा की सालगिरह है, मैंने इसके लिए तोहफे में कुछ सोना लिया है। आज पहुंचना ज़रूरी है, ये आखिरी ट्रेन है, इसके बाद कोई ट्रेन नहीं आएगी। ठीक है, लेकिन स्टेशन के पास ही कब्रिस्तान है, तुम कब्रिस्तान से दूर ही रहना। अर्जुन लेट होने के डर से जल्दी जल्दी वहां से निकल जाता है और कब्रिस्तान से दूर रहने की वजह जानना ज़रूरी नहीं समझता। अभी वो घर से थोड़ी ही दूर आता है कि तेज़ बिजली के साथ तेज़ बारिश शुरू हो जाती है। सर्दी की शाम में तेज़ कड़कड़ाती बिजली और ठंडी हवा दोनों ही रास्ते को और खौफनाक बना रहे थे। अरे, इस बारिश को भी अभी शुरू होना था, कहीं ट्रेन निकल ही ना जाए। इतनी बारिश में कहाँ कोई रिक्शा वाला मिलेगा। तभी अर्जुन को एक पुराना सा रिक्शा आता हुआ दिखाई दिया। रुको रुको, मुझे स्टेशन जाना है। बारिश बहुत तेज है, पैसे ज्यादा लूंगा। ठीक है, मेरे पास कीमती सामान है, मुझे जल्दी स्टेशन पहुंचा दो। ये आखिरी ट्रेन है, इसके बाद कोई ट्रेन नहीं आएगी। कीमती सामान का सुनते ही रिक्शे वाले की आंखों में जैसे चमक आ गई हो और वो जल्दी से अर्जुन को रिक्शे पर सवार कर लेता है। रेलवे स्टेशन कब्रिस्तान के बिल्कुल करीब था। दरख्तों में ठंडी हवा के चलने से सनसनाहट की आवाज़ें आ रही थीं, जो कब्रिस्तान और रेलवे स्टेशन को खौफनाक बना रही थीं। रेलवे स्टेशन पर पहुंचते ही रिक्शे वाले ने चाकू निकाल लिया। देखो, तुम्हारे पास जो भी कीमती सामान है वो मेरे हवाले कर दो, वरना तुम्हारी खैर नहीं। कल मेरी बीवी की सालगिरह है और ये सोना मैंने उसके लिए लिया था। ज्यादा बहस की तो जान से जाओगे। अर्जुन ने एक पल के लिए सोचा कि वो मुकाबला करे, लेकिन सामने छुरी थी और आसपास कोई नहीं। उसने कांपते हाथों से सोने और सारा सामान रिक्शे वाले को दे दिया। रिक्शे वाले ने झपट्टा मारकर सामान छीना और तुरंत रिक्शे पर बैठकर तेजी से अंधेरे में गायब हो गया। रेलवे स्टेशन पर अर्जुन के अलावा कोई सवारी न थी। वो भारी दिल से रेलवे स्टेशन पर बैठा। वो गाड़ी का इंतजार कर रहा था। अचानक सामने से गाड़ी आ गई और कुछ देर वो वहां रुकी, लेकिन अर्जुन परेशान दिल से वहीं बैठा रहा। इसकी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो खाली हाथ घर जाए। इतने में ट्रेन ने सीटी दी और चल पड़ी, लेकिन अर्जुन अपनी जगह से न उठा। बारिश अभी भी हो रही थी। अर्जुन की आंखों में आंसू थे। तेज ठंडी हवा अर्जुन के जिस्म में मालूम घुस रही थी। ये सोचकर अर्जुन वहां से उठा और पैदल ही दादाजी के घर जाने लगा। रेलवे स्टेशन से निकलकर वो अभी कब्रिस्तान ही पहुंचा था कि अचानक इसने वही रिक्शा जिस पर वो रेलवे स्टेशन आया था, कब्रिस्तान के बाहर खड़ा देखा और कब्रिस्तान के बाहर से चीखने की आवाज़ें आ रही थीं। अर्जुन को दादाजी की बात याद आई। स्टेशन के साथ ही कब्रिस्तान है, तुम कब्रिस्तान से दूर ही रहना। अर्जुन के पैरों तले जमीन निकल गई। अर्जुन ने अपने कदम वहीं रोक लिए। ये तो वही रिक्शा है, लेकिन इतनी रात को कब्रिस्तान के बाहर क्या कर रहा है? मुझे जाकर देखना चाहिए। ऐसा सोचकर वो कब्रिस्तान में दाखिल हो गया। अंदर जाके देखता है कि एक निहायत खौफनाक ढांचा खड़ा है और वो ढांचे ने रिक्शे वाले को पकड़ा हुआ है। मुझे जाने दो, मुझे माफ कर दो, मुझे जाने दो। और तभी इस ढांचे ने रिक्शे वाले का काम तमाम कर दिया। अर्जुन ये सब देख रहा था। इसके पैरों तले जमीन निकल गई थी, मानो चीखें इसके गले में रुक गई हों। इससे पहले कि अर्जुन कुछ कह पाता, वो ढांचा अर्जुन के पास आया और बोला, ये लो तुम्हारा कीमती सामान। ये आपको कैसे पता चला कि इसने मेरा सामान चोरी कर लिया है? बहुत साल पहले की बात है कि मैं नगरपुर गांव का सरपंच था।
गांव के लोग मेरे पर एतबार करते थे। एक दिन गांव के सरदार को किसी काम से शहर जाना पड़ा और जाते हुए उसने इतना सारा सोना मेरे पास रखवा दिया और उसी रिक्शे पर वो शहर चला गया। रिक्शे वाला जानता था कि सरदार जाने से पहले सारा सोना मुझे रखवा कर गया है। इसी रात ये रिक्शे वाला मेरे घर चोरी करने आया, लेकिन मुझे खबर हो गई। मैं सारा कीमती सामान लेकर वहां से भागा। वो रिक्शे वाला मेरा पीछा करने लगा। मैंने उससे छुपकर वो सोना साथ वाले कब्रिस्तान में छुपा दिया और खुद जल्दी से ट्रेन पर सवार होने लगा कि तभी रिक्शे वाले ने मुझे धक्का दे दिया और मैं ट्रेन की पटरी पर गिरकर मर गया। आज इस रिक्शे वाले ने तुम्हें लूटकर तुम्हारा सोना कब्रिस्तान में छुपाने आया तो मैंने उसे पकड़ लिया। अब तुम्हें कोई खतरा नहीं है। तुम एक ईमानदार इंसान हो। मुझे ऐसे ही इंसान की तलाश थी जिसको मैं ये कीमती सामान सौंप सकूं ताकि मेरी रूह को शांति मिल सके। तुम शहर जाकर इसको किसी स्कूल की तामीर के लिए खर्च करना ताकि ये किसी के काम आ सके। तुम जिंदा ना होकर भी अपना फर्ज निभा रहे हो। शुक्रिया। अब मैं चलता हूँ। अर्जुन उस रात अपने शहर वापस तो ना जा सका, लेकिन इस घटना के बाद इसके दिल में एक सुकून की लहर छा गई, क्योंकि वो जानता था कि अच्छे लोग कभी मरते नहीं हैं, वो तो अमर हो जाते हैं।